लेकिन अब ठंडी बढ़ा देगा। अब जो कल ठंडी पड़ेगी ना, अभी नहीं, जब तक ना मौसम खुलेगी ना हाँ तब तक नहीं पता चलेगी। जबरदस्त बारिश है, इतना बारिश हमने बरसात में नहीं देखा यहाँ पे। हरियाणा में तो नहीं होती है क्या इतना तेज बारिश, हरियाणा में तो पहले ही बात देख रहे हैं हम भी।